जा रहे हैं खुड़िया रानी, और वो एक देवी धाम बोलते हैं, धाम है, टेम्पल है खुड़िया रानी, और वहाँ हम घूमने भी जा रहे हैं। वहाँ बहुत अच्छा घूमने का भी जगह है, और वहाँ मस्ती करने भी जाते हैं। एक बाबू का मन्नत था, तो शायद हम बताएंगे वहाँ जाके हम क्यों जाते। फिर मैं नहीं बनाऊंगी वीडियो में, बता दे रही हूँ। पापा को क्यों बोली अच्छा? अच्छे लग रहे। नहीं, ये बोलो पापा गंदे लग रहे हैं, मम्मा अच्छी लग रही है। पापा भी अच्छे लग रहे, मम्मा भी अच्छे लग रहे। मैं हेयर स्टाइल तेरा आज बात कभी नहीं बनाऊंगी। पीछे कौन बैठा है? मैं और दादी। दादी नहीं दिख रही है, दीदी भी नहीं दिख रही है। इधर है भाई, दादी इधर है। तेरी दादी के सामने तेरे पापा का बोल। मम्मी बताइए तो कौन अच्छा दिख रहा है, आपके बेटा की आपकी बहू? सच बोलिएगा ना। दोनों बोल रहे हैं आप। चिंकी बताएगी, चिंकी सच बताओ। ये क्या हो रहा है भाई यहाँ, ये क्या हो रहा है? इतना ही बेल्ट को लगाना ही ये गलत बात है। यहाँ मैं सुंदर दिख रही हूँ, नहीं सबसे प्यारी यहाँ पे बेबी दिख रही है, और बेबी की दादी, बेबी की दादी। दे दो रे, ये एकदम आ रहा है। रुकिए ना तब तो, लेकिन इतना लेट कैसे करेंगे? रुक जाओ यार, इसको मैं मांगती हूँ। रुक जाओ। नहीं, वो जो आ रहा था वो नीचे चला गया, और डायरेक्ट भगा दूंगी। कुछ नहीं करता है, अब खुद अपने आप आता है। मस्त लगा है, इन लोग को खाने के लिए देना है। करता है वो आदमी। देखो दादी खाने के लिए दे रही है, देखो सबसे बड़ा वाला। लो चिंकी। अरे इधर तो बहुत सारे आ रहे हैं, तो बनाने ही नहीं दे रही है। इधर तो बहुत सारे आ रहे हैं। ओ देखो, तो पूरा झुंड बना है। ये लड़की भाई इसका कट गया है। ओ दिखा दे, देखो ना आगे भी मिल रही है। ओ दे पीछे पीछे आ रहा है। पूरा का गोटे ना ले जाए, मार कर खा। थराता अगर जीव हो देखतो लेके ढोड़ा ना नहीं डर, नहीं डर, कुछ नहीं डरते हैं पापा। चिंकी को डर नहीं लग रहा है। उसको ना चिंकी को खिलाती है डेली, मेरे दादी को एकदम मस्त है। बेबी अपने दादा दादी का यूनिवर्सिटी में करेगी ना बेबी। चावल मांग ये रहा जन्ना, इसमें बहुत अच्छा है। यहाँ मुड़ाइए ना, यहाँ से जानता है क्या? बेबी यहाँ अपने रानी दीदी से बात कर रही है। क्यों नहीं आए रानी दीदी? आयुष भैया नहीं आए। मैं डर गई। और यहाँ बेबी की फ्रेंड मिल गई। चलो बेबी। ओहो तो
किसको पाई है बेबी? किसको पकड़िए बाबा? सागदी इधर उठो भाई, उठो उठो उठो। बेबी देखो आपको दीदी पाई है। चाचू चाचू करती है पूरे टाइम इसके सो रहा है। पापा को। देखो कैसे सो रहा है, घोड़ा बेच के सो रहा घोड़ा बेच के सो रहा है ना। है। उतरने में हमारा हाथ टेढ़ुआ गया। हाँ इतना भारी थे। हाथ टेढ़ुआ गया। अरे बाप रे, ये दादा देखिए अब ये से बोल रहे हैं हाथ। हाँ मेरा हाथ टेढ़ुआ गया लेके उतरने में। हाँ अभी ऐसा लग जाएगा। हम लोग आए तो ये भाग रहा है, भाग रहा है। मैं तो पूरा वहाँ से पकड़ के यहाँ। हाँ ये वहाँ से पकड़ के। अच्छा दे दीजिए। हवा नहीं लग रहा था, बढ़िया इसको लग रहा है। हाँ तो गर्मी में नहीं रहता है। देखिएगा हमारा रूम में जाएगा ना, हवा पंखा चलता रहता है, मस्त सुतेगा। सूरज के रूम में जाएगा पंखा बंद कर देता है। गर्मी लगा हो नहीं सो। बाय, लेके आइएगा ना, जगे रहेगा फिर घर में। कैसे लगा बेबी पकड़ के? पसीना छूट गया बेबी का, ऐसे कर रही है। ये इसको ना, हाँ सही बात। हमको लेके उतारने में मेरा हाथ एक दुखने लगा। हाँ अरे ज्यादा मोटी हो चलो। चीकू यहाँ थी। हम अभी खुड़िया रानी जा रहे हैं और पता नहीं, मेरे को तो जाने में तो मजा आता है पर आने में बहुत डर लगता है। ऐसे जाएंगे नीचे देखो। ये देखो चिंकी जा रही है और इधर इसकी मम्मी। कैसे लग रहा है? ठीक लग रहा है। अभी उतर रहे हैं मम्मी। तो यहाँ ना बहुत माता रानी जो है वो नीचे में है, पहाड़ के नीचे, और सीढ़ी से नीचे उतरना पड़ता है। और हाँ मतलब पहले हम ऊंचाई पे हैं और ये जा रहे हैं हम पहाड़ के नीचे, सीढ़ी बने हुए हैं और शायद को छुपाना पड़ रहा है बंदर। यहाँ बहुत सारे मंकी हैं और मेरे को डर लग रहा है मेरा फोन ना ले ले। उतर तो रहे हैं बहुत अच्छे से, पर पता नहीं हमारा चढ़ने में क्या होगा, क्योंकि ऊपर जाने वाले लोग सब, और यहाँ का जो सीन है मेरे को तो डर लग रहा है। अभी मंकी आ गया था इसलिए मैं फोन रख दी। जाना है वो नीचे, पानी दिख रहा है ना वहीं। अभी मम्मी और दादी, मेरा तो हालत भाई पूरा खराब हो गया है और अभी उतना नीचे और जाना है। चढ़ने में तो हालत खराब हो जाएगा। पैर ऐसे झन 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 कर रहे हैं। यहाँ का पानी आधा पता नहीं कहाँ उड़ गया। और हम वो ऊपर पहाड़ जो दिख रहा है ना उसके नीचे हैं, वहीं से हम आ रहे हैं। और इधर अभी हम नीचे उतर रहे हैं और ये हम पहुंच गए हैं। कुछ सीढ़ियाँ और बची है और इधर हर चीज़। चिंकी हील पहन के आई है, इसको समझ नहीं है कि हमको सीढ़ियाँ चढ़ना है, हील नहीं पहनना चाहिए। नहीं, अभी हाथ में पकड़ के दौड़ रही है। उतर तो गए, मम्मी चढ़ेंगे कैसे? और बच्ची है। और इसके बाद फाइनली हम उतर गए भाई। और ये यहाँ का बहुत ही प्यारा
चलिए ना, नीचे और जगह है, नीचे खोल लेंगे। और जो यहाँ की जो सीन है ना, क्या ही बताऊं, पहाड़ के नीचे। हाँ, यहीं पे खोल दे रहे हैं। और हम पहुँच गए, और फाइनली पहुँच गए। और मैं यहाँ का सीन दिखाती हूँ। और वो रही हमारी माता रानी। और वो बैठी है हमारी माता खुड़िया रानी। और हम अभी जा रहे हैं। चिंकी और उसकी दादी तो चली गई। और हम वहीं से आए हैं, उस सीढ़ियों से। और वो देखिए मंकी हलवा। हाँ, और हम पहुंच गए माता रानी के पास। यहाँ देख रहे हो, चढ़ने का जगह नहीं है, बहुत मुश्किल से चढ़ रहे हैं माँ। और ये हम पहुंच गए माता रानी के पास। गुफा के अंदर है माता रानी। और धीरे आराम से। बजरंग, ओ अच्छे से बेटा पहले रखो उसको, पहले अच्छे। हाँ, आप धीरे से मारना है। लीजिए, चढ़ा दीजिए आराम से, आराम से। हाँ, वो रख दो, वो यहीं छोड़ दो, हो गया है। जाओ जाओ, जल्दी जाओ। और ये एक गुफा है। और यहाँ इसके अंदर माता रानी बैठी हैं। पर मैं अभी नहीं जाऊंगी क्योंकि साड़ी पूरा गीला हो जाएगा। और मैं गई हूँ पहले, किसी और दिन जाऊंगी जब फैमिली के साथ आऊंगी तब। अभी मैं अकेले हूँ और मेरे को डर लग रहा है। यहाँ सब जा रहे हैं गुफा के अंदर। इसके अंदर बहुत बड़ा गुफा है और बहुत ही अंदर गया है। नहीं बेटा, मैं नहीं जाऊंगी। और ये वो देखो बेटा, हनुमान जी देखो। चलो, आप लोग यहीं रहते हैं क्या? अच्छा, हाँ, आराम कीजिए। ये सब मंदिर के बैगा हैं, सब पूजा और यहाँ का सब देख रेख करते हैं। और यहाँ चिंकी की बदमाशी शुरू हो गई। मेरे को वो मंकी का डर लग रहा है। चलो बेटा, मंकी आ जाएंगे। और अभी हम जा रहे हैं और हमें चढ़ना है उसके ऊपर। पता नहीं कैसे चढ़ेंगे। अब हमने पूजा कर लिया है। मैं आपको ना यहाँ का ना यहाँ पे एक बहुत बड़ा सा शिवलिंग टाइप से है और अंदर गुफा है। और अब हम लोग जा रहे हैं। अब चढ़ने में हालत जो खराब होगा ना भाई साहब।
खोड़िया माता की जय। चढ़ना है, पता नहीं कैसे चढ़ेंगे, पता नहीं क्या चीज। मंकी कहाँ है? उसी का तो डर लग रहा है। वीडियो बना रही हूँ। मेरे को भी देना पानी। प्रसाद दो ना मम्मी, दीजिए तो पानी प्रसाद। तो यहाँ मम्मी पानी पीते हुए और उधर दादी वहां पहुंच गई। भाई मेरी सांस में बहुत ताकत है। उनको देख रहे हो कितना फास्ट चल रही है। यहाँ महाराज जी बैठे हैं। ये तो डर लगता है भाई। फोन मत ले ले। चिंकी वहां बैठ चुकी है। और यहाँ हम कुछ फोटोज ले लेते हैं, क्योंकि ऐसे ऐसे सीन पे तो जल्दी आएंगे नहीं सीढ़ी से उतर के, तभी हम फोटो ले लेती हैं। मम्मी का भी यहाँ पे फोटो शूटिंग होगा। मेरा फोटो वाला शक्ल तो नहीं है, पर मैं फिर भी आऊँगी, क्योंकि इतना अच्छा सीन के बाद मैं दोबारा आने नहीं सकूँगी। तो इसलिए भैया मेरा 2-3 फोटो निकाल दो और साड़ी भी पहनी है। ठीक है, रुकिए, मंकी से डरते हैं हम लोग, साथ में चलिएगा। आप तो मस्त चल जा रहे हैं हम लोग। अब मैं वीडियो और नहीं बनाऊंगी, अब पहुंच के बनाऊंगी। बात बताऊँ गाइस, तो येलो साड़ी में जो दिख रही है ना, वो मेरी दादी है। वो वहाँ चली गई और हम लोग अभी तक यहीं अटके हैं। और मम्मी का हाल देखो। अभी हम लोग को पूरा, जो आपको एक और मंदिर दिख रहा है ना, वहाँ तक जाना है। कहाँ से आ गया ये देख सकते हैं। देखने तो कितना पसीना निकल गया है। अब मिलते हैं आपको सीधा ऊपर। तो हम चढ़ गए फाइनली, और ये रहा मेन गेट। और अभी भी हमें बहुत दूर जाना है। हम लोग का शक्ल दिखाएं कैसे 12 बजा है। मस्त रेडी होके आए थे, यहाँ बैंड बज गया। माता रानी शक्ति दो, चिंकी को शक्ति दो माता रानी। चलो शक्ति मिल गया चिंकी, अब आओ फटाफट। ये बनवाई होगी। मैं भी। मैं आपसे पहले बनवाई, आप मंदिर गए थे ना। हाँ अच्छा हुआ बेबी तुम नहीं गई, नहीं शक्ति बहुत नीचे है। हाँ मेरे को लगा बंदर भी होगा। बहुत सारे मंकी थे, दिखाऊंगी ना वीडियो में। नहीं इतने सारे मंकी। दिखाओ, ये कौन है? ये बेबी का। इधर एक पंडित जी बैठे हैं, और दिख रहा है ना। दूल्हा है, दूल्हा। कौन? बेबी का दूल्हा है। मेरा पैसा खत्म हो गया बेबी का दूल्हा खरीदने में। आप पकड़ो। नहीं भाई, अपना दूल्हा अपने पास रखो। आप जबरदस्ती खरीदो है। मेरा पैसा। बेबी के लिए दूल्हा खरीद दी। कितने का है बेबी? बेबी का पूरा पर्स का पैसा खत्म हो गया। 200 का है। 200 का। अरे तो मैं तो अब ले दी। इसका जैकेट अच्छा लग रहा है, ब्लैक ब्लैक अलग है कपड़ा। हो गया, एक ही दूल्हा रहेगा।
यहाँ चिंकी बेबी जंपिंग करने जा रहे हैं। देख रही हूँ तुम ड्रामा, मना कर रही हूँ लेकिन समझ में नहीं आता। ये देखो ये छोटे बच्चे बने हैं। और बीच में नहीं हूँ चिंकी जोर से नहीं करना। और यहाँ सब पिकनिक मना रहे हैं। यहाँ मंदिर है, वहाँ प्रसाद चढ़ता है और फिर यहाँ बनाते खाते हैं सब। यहाँ सब बनाने खाने वालों का भीड़ है। चलो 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 हो गया बेबी, उतर जाओ आप। चलो बेबी जयकारा लगाओ खुड़िया माता की। अभी हम जा रहे हैं